एक तरह से माना जाए तो जितने देवता हैं उसमें सबसे ज़्यादा पौरुष, विच मीन्स दैट पुरुष तत्व, एक तरह से मैनलीनेस अगर बोला जाए शब्द, वेरी बैड एंड लूज ट्रांसलेशन ऑफ द संस्कृत वर्ड, तो वो स्कंद में सबसे ज़्यादा है। और ओरिजिनल स्कंद का उनका जो पूजा जैसे पद्धति था उसमें हिज इज एक्सट्रीमली विगोरसली मेल, वो तत्व उनके अंदर है। और वो चीज़ आएगा भी जो पूजा करते हैं उसमें थोड़ा थोड़ा एज ही कीप्स गोइंग डीपर। शुरू में ठीक है, और देयर मेनी अदर चेंजेस ऑल्सो जो आते हैं स्कंद के पूजा में इत्यादि।